क्या नाम है तुम्हारे बंदर का? अबू। ये बंदर तो सिकंदर है। लेकिन ये हार उससे भी सुंदर है। तो ये अबू कहाँ से है? ये शायद मेरा है मोहतरमा। सलाम हसीनाओं। छोड़िए मेरा हाथ। जमाल क्यों मचा रहा है धमाल? खलील यहाँ से वहाँ क्या हुआ और इस औरत ने खाना चुरा लिया। वो बच्चे बहुत भूखे हैं। तुम्हारे पास पैसे हैं? नहीं हम। कोई बात नहीं, मुझ पर यकीन रखो। ये लो। नहीं। यही चाहिए था ना तुम्हें? हाँ जी कहिए। चाय? तुम यहाँ क्या कर रहे हो? अंदर आओ जल्दी। मैं तुम्हारा कंगन वापस करने आया हूँ। मेरा कंगन कहाँ है? तुम्हारी कलाई पे। ये